हेलो फ्रेंड, कैसे हो भाई लोग। आज जाने वाले हम लोग मार्केट। तो मार्केट चलने के बाद चिकन लेके आएंगे। चलो चिकन लेने। देखो भाई, मेरे गांव में बहुत ख़तरनाक बारिश हुआ था और ठंडा मौसम भी बनाया है। भाई चिकन लेके हम लोग चल रहे हैं घर। तो चलो चलते हैं घर और बनवाते हैं चिकन और मस्ती में रहेंगे। और अपन लोग आ भी चुके हैं घर। छत पे भाई देखो कितना पानी लगा है भाई। और आइयो, आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।